दोस्तों, अगर आप भी एक नया ट्रैक्टर खरीदने वाले हो या फिर खरीदने की सोच रहे हो और आपको लगता है बजट के हिसाब से कौन सा ट्रैक्टर हमारे लिए बेस्ट रहेगा, सादा स्टीयरिंग या फिर पावर स्टीयरिंग। दोस्तों, आज के इम्प्लीमेंट को ध्यान में रखते हुए हर किसान भाई को पावर ट्रैक्टर लेना चाहिए, क्योंकि उस ट्रैक्टर को आप 10 से 12 घंटे बड़े आसानी से चला पाएंगे सादा स्टीयरिंग ट्रैक्टर के मुकाबले। और पावर ट्रैक्टर आप खेत पर, रोड पर कहीं भी दौड़ा सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं रहती है। और जो किसान भाई बोलते हैं ट्रॉली वर्क के लिए ऐसा ट्रैक्टर बेस्ट नहीं रहता है, तो मैं आपको सजेशन करूंगा ऐसा ट्रैक्टर ट्रॉली वर्क के लिए भी बहुत बेहतर रहता है। तो दोस्तों, अगर आपका बजट सही है तो आप पावर ट्रैक्टर ले सकते हैं।